छोट छुआंकर स्नोरिंग सेटा गोटे बहुत बड़ जिनसटा जोटा कि माँ माने जानी पारंतिनी छुआ माने भी छोट थांती किछि कहि पारंतिनी सेटा कहते पेडियाट्रिक स्नोरिंग। तो सेटा बहुत इंपोर्टेंट माँ माने ध्यान देके सुनिया कथा से माने केमति जानिबे छुआ को घुंगुडी होचे जो घुंगुडी बहुत असुविधा करिवो। छुआ माने रात्रि सोइला बेले पाटी खोली के सोइबे दिन बेले किछि यदि खेलुछंती कि किछि छोट मोट काम करूछंती तेरे सब शीघ्र हालिया लागियो जोटा कि अलगा छुआ माने सहज हालिया लागियो तांको शीघ्र हालिया लागियो धई से हेजिबे तांकर पढ़ारे मन रहिबोनी कंसंट्रेशन रहिबोनी ताको 2 मिनिट बसी की पढ़िया पे कहले से माने पढ़ी परिबिनी टिके पट छोट रहबे और राति रे पाटी खोली सोइबार तांकर आग दांत गुडा को बडा हेजिबो मुह लंबा हेजिबो जदि बेस दिन रहइबो। जो छुआ मानकर ओजन अधिक थाए से मानकर घुंगुडी होबार भी बेसी असुविधा बेसी चांसेस थाए। आजिकली खाइबार पैटर्न फास्ट फूड खाउछंती तेल जिनस खाउछंती सोइबा हैबिट ठीक नाही तो एई गुडा को बड़ बड़ कारण होची छोट छुआर ओजन बढ़िबार। प्रायतः छोट छुआर घुंगुडीर प्रथम कारण होची आडेनॉइड बोली नाक पछपटे गोटे मांस बढ़ी थाए आ पाटी भीतर गोटे मांस बढ़ी थाए टंसिल। तो ए दीटा ट्रीटमेंट कले छोट छुआर घुंगुडी प्राय संपूर्ण रूपे भल हो जाए। तो एटा माँ माने जानिक रखिया कथा। विभिन्न रोगर कारण और निराकरण संपर्क में डाक्तरों ठारू जानिबा पई स्वास्थ्य प्लस ओडिया रो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करंतु।